तो टेस्टिंग करदेली पूरा आपण मानक देखार थिला मोर मतलब से आपण मानक टेस्टिंग कर यार पूरा होल रिव्यू देदेली आउ एटा हला माइकटा बोयार आपण मानक कहि दोछि बोयार माइक जार कि प्राइस टा सुनले भाई ना आपण माने पूरा टेंशन हे जे सेति पई प्राइस कारण होछि बेसी पैसा आर तो नमस्कार जय जगन्नाथ मुझ आपण मानक स्वागत करछु मोर गोटे फ्रेश इंटरेस्टिंग वाला ब्लॉग रे तो आपण माने पूर्व वीडियो देखिले कि गोटे थिला Q&A वाला वीडियो जोटा कि आपण मानकर बहुत सारा मत भल पाइबा मिलला Q&A वाला वीडियो जेमती मु भाबिली कि आउटे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वीडियो करबी आ जोटा कि मोर बहुत दिन इच्छा थिला से वीडियोटा करबी किंतु टाइम ही मिल नथिला कुछ थोड़ा करथिली गोटे बहुत बड़ पंगा हिला से कारण वीडियो आसी पालानी तो से वीडियो कोन जानचंदी एई गोटे होची बॉक्स एई मिस्ट्री बॉक्स भीतर गोटे जिंसडी अछि आ से जिनसटा आपण माने बहुत आगुर भी देखि सारथिए तो एमती कथा तो चलतु से आज मिस्ट्री बॉक्स भितर कौन अच्छी अनबॉक्सिंग वाला वीडियो करछि तो छोटी अनबॉक्सिंग वाला वीडियो आपण मानक भल लागि पारे बोली मोर आशा तो चलतु अनबॉक्सिंग वाला आज सुंदर वाला वीडियो स्टार्ट करबा छोटिया वीडियो सिना आपण मानक बहुत सारा गोटे किछि मिली पारियो आ सत कहि बेले मोर यूट्यूब रू माने बहुत बेसी मिलछि माने कोइले चले माने एई एतर कर आ बहुत बेसी एफर्ट देछि चलतु स्टार्ट करिया आज सुंदर वाला वीडियो ता पूर्व जो मन नुआ चैनल जे सब्सक्राइब कर दियो वीडियो को लाइक कर बर्तमान अच्छी मो हाथ में यही जो प्रोडक्ट टी आपण मैंने भावुचे एटा कौन एटा हूँ भाई गोटे वायरलेस माइक मोर एटा बहुत दिन इच्छा थी गोटे वीडियो करी आपण मानक टिके नॉलेज दे आपण मैंने वीडियो जरा देखी कि मैं गोटे कौन लगे आपण मैंने सब डाउट थी गोटे कौन नुआ आइटम जिन भाई लगे डाउट थी सेटा हूँ भाई ना ये गोटे छोटिया गोटे वायरलेस माइक से परचेज करी आउ बहुत दिन आगु परचेज करदे किंतु आर अनबॉक्सिंग वीडियो करे मत समय भी मिल नाला से यहाँ करदे आउ से कारण मुझे ऑर्डर करी प्रथम जानते आमाजन ऑर्डर करी आर सब आपण कहीदे प्राइस लिस्ट कौन के कौन अच्छी तो प्राइस लिस्ट आर तो ये भितर ही अच्छी सब जा तो यहाँ आपण पूरा लास्ट कही प्राइस लिस्ट तो बर्तमान आसिया मेन प्रोडक्ट उपर चलते जोटा कि हूँ बोयार ये माइक तो चलते आपको अनबॉक्सिंग करिया देखा तो ये किसी सो फाइनली गाइस प्रथम ये बॉक्स भर मुझे रिसीव कला ये भर बाहर आमर प्रोडक्ट जोटा कि बोयार ये गोटे था चार्जर गोटे यहाँ हूँ माइक गोटे यहाँ हूँ तार रिसीवर गोटे जोटा कि मोबाइल आप कनेक्ट हम तो एतिकी साइड मारला भितर भी आ भितर आउ कि भी अच्छी देखो आपण जोटा कि सब रहा डॉक्यूमेंटेशन जहाँ किसी भी पेपर फेपर अच्छी आउ वारंटी कार्ड जहाँ कि अच्छी बहुत जोर पवन उड़ी तो एमती सारा बहुत सारा जिनस अच्छी तो यहाँ आमर एतिकी ए भर रोचे तो एक्चुअली बर्तमान मेन जिन आड़ आसिया यहाँ बहुत दिन किणी चिराफटा है टे गोली मारदे तो चलते मेन जिन आड़ आसिया डायरेक्ट जोटा कि आमर माइक आड़ू तो चलते माइक बर्तमान कनेक्ट कर देखा फाइनाली गाइस बर्तमान आपण मानक देखा दूसरी से बॉक्स भर एत सारा जिन अच्छी कितु दीटा जिन आपको बहुत बहुत गुरुत्व गोटे है रिसीवर गोटे यहाँ गोटे माइक गोटे दीटा जिन आउ रिसीवरटा कौन जानते हैं जो कौन मोबाइल आईफोन धरती है आईफोन अच्छी तार अच्छी बोर्ड तो ये आम टाइप सी मोबाइल तार टाइप सी केबल लगे तो मुझे बर्तमान कनेक्ट करी मुझे देखा दूसरी केमती कौन लगे जोटा कि आप पछर लगे आउ जो मोबाइल चार्जिंग पोर्ट अच्छे से पाखे लगे सहित जार द्वारा डायरेक्ट कनेक्ट हो जाए जार जो कनेक्ट होनी तो जी ओटीजी ऑप्शन को ऑन करदे ऑटोमेटिक कनेक्ट हो बेस प्रोब्लेम था तो आप कहीदेली आगे तो बर्तमान मुझे रिसीव कर लगू देखो पूरा पवन पवन सब हो डायरेक्ट गोटे थर कि गोटे मैजिक हम देखो सो फाइनली गाइस बर्तमान देखि पारथे मोबाइल रे डायरेक्ट कनेक्ट कर देछि मो रिसीवर लगे देले बोले आपण जानिबे किंदी ना मो फास्ट में आपण मानकु टिके पाखु जाई देखि दोछि ए पाखर देखंतु गोटे छोटिया लाइट गोटे ब्लिंक होथियो जोटा कि ब्लू कलर लाइटटा सेटा हला नॉर्मल आपनकर वॉइस टा खाली रेकॉर्ड होछि कि नै जणा पडियो आ जदी पूरा आपण मानकर गोहली जगह लोकेशन रे शूट करथिए कि जदी कोन जो क्राउडेड जगह शूट करिए नल त एमती पवन पवन होतो जगह रे माने वॉइस टा टिके दूर सुबा जियोनी सेटा हला गोटे मेन प्रॉब्लम सेही कारणरू आ गोटे मैजिक जिंसडा हला जोटा कि होछि एबे जणा पडियो जोटा कि ए पाखर गोटे देछि नॉइज रिड्यूसन कोई ऑप्शन देखि पारथे सेटा खाली मु ऑन कर देले माने ए पाखर गोटे देखा देला ग्रीन कलर गोटे लाइट से ग्रीन कलर लाइट लागला माने जान देले कि वर्तमान हैला हमर नॉइज रिड्यूसन ऑन तो देखो केते जोरे पवन होछि किंतु मो वॉइस टा आपण माने क्लियर सुबा जाउथियो कोई मु भाबुछि तो एडा हला तारो गोटे मेन खासियत एडा हला ठीक गोटे पॉइंट तापरे
सेकेंड पॉइंट बर्तमान जीवा आईडारे कौन गोटे माइक बेनिफिट आउ गोटे कौन आपने केते दूर शूट करूँ किंतु आर वॉइसटा आपको पूरा क्लारिटी सुखा तो बर्तमान मुझे तार टेस्ट कर देखे दूसरी देखो कौन हम बर्तमान मुझे ये बर्तमान अच्छे कैमेरा से दूर में ठीक है सेकेंड तो बर्तमान मु चल चल जाऊँगी से दूर पर्यटन कैमेरा से जगह अच्छी तो आपे देखो कौ भाया साउंड आपको शुभा देखो तो बर्तमान मुझे चल चल गली एत सुंदर सा अच्छी केरल भाया देखा जगह जहाँ कहली भी बर्तमान कैमेरा रहा बहुत दूर में वॉइसटा धीरे धीरे कहीदेली आगे जोर कहती अब मत धीरे धीरे कहूँ जोटा कि कैमेरा वाले शुभा जाऊँ तो एत दूर में बर्तमान वीडियो शूट करची नॉर्मल तो एमती वीडियो शूट कले हेनी तो बर्तमान मुझे एत दूर में कहूँ जोटा कि कैमेरा बर्तमान कही दूसरी यहाँ सेकेंड बेनिफिट से यही लगी मुझे माइकटा किणार ठीक लगे आउ जब यही माइक किणे जब आप फ्रांक फ्रांक वीडियो जब करेंगे बोले ठीक हम आपको तो यहाँ सेकेंड बेनिफिट से तो बर्तमान मो कैमेरा पूरा पाख बर्तमान आसती तो आपमती कौन आउटपुट थी मतलब कमेंट बॉक्स में जनईदेवे जे सब किणवे तो एमती किसी तो बर्तमान मुझे कहीदेवाई चाहे बर्तमान एमती किसी अच्छी पूरा टेस्टिंग आर है तो टेस्टिंग करदेली पूरा आपण गोटे देखार था मोर मतलब से आपको टेस्टिंग कर यार पूरा होल रिव्यू देदेली आईटा माइकटा बोयार आपण मानक कहि दोछि बोयार माइक जार कि प्राइस टा सुनले भाई ना आपण माने पूरा टेंशन हे जे सेति पई प्राइस कारण होछि बेसी पैसा आर तो धीरे धीरे आपण मानक कहछि वीडियो तो एटा जदी फ्रैंक वीडियो करिए जदी एथिरे बहुत माने दूर जा डिस्टेंस अछि ना सेति पई आपण मानक ठीक पूरा परफेक्ट होबो एटा तो एटा हला आपण गोटे फर्स्ट पॉइंट आर गोटे मेरिट आ डिमेरिट कोन ना चार्ज आपण मानकर एटा टिके पाखापाखि 8-9 घंटा पर्यंत चार्ज पड़ोची तो यहाँ भी आपण मानक हो जापे एमती जो कौच आ सेकेंड है टाइप बी मोबाइल लगे ओनली टाइप सी मोबाइल रे कनेक्टेड हम आपर आसिया आर मेन पॉइंट उपर आज वीडियो जोटा कि जानते यहाँ माइकटा आप भावुए नॉर्मल एमती छोट मोट माइक होती कौन ना भाई ना यहाँ पूरा एत पावरफुल माइक सत कौच माने मो प्रथम ट्राए ही मुझे जान देती माइक पावरटा के जोर माने मत बहुत पूरा मन किंदला कहले चले से केबुड अनबॉक्सिंग करी कहते समय मिल ना आज आसते सुंदरिया लोकेशन रे भाविली अनबॉक्सिंग करी आपण मानकु जणे देबी आ भितर तो आपण मान देखिथे वीडियो रे मोर बहुत सारा जगह रे माइक लागितला से जणे देली तो वर्तमान आसिया मेन टॉपिक उपरु जार कि आर आसला प्राइस केते पड़ला तो मु जो किनली प्राइस स्टार केते कोन पड़ला तो जदी आपण बोयार एटा आ सहित दीटा आछि दीटा रिसीवर दीटा कनेक्ट गोटे कनेक्टर दीटा रिसीवर आछि माने जोडा आपण माने वॉइस कहबे सेटा जदी किनिए आपण मानकु पाखा पाखी पड़ियो 3500 टका सेटा पड़ियो आपण मानकु साइड रे मु शो कर दोछि देख दियंतु आ मु आर किनली सिंगल प्राइस जोडा कि गोटे सिंगल माइक आसियो सिंगल रिसीवर आसियो ता संग गोटे चार्जिंग कोड देबे चार्ज बसे मध्ये हबो आ गोटे डॉक्यूमेंटेशन जहा किछि आसला सेतिकी एति सहित आपण मानकु एटा केते मते पड़ला ना मो पई पूरा माने कोई भी जदी YouTube रे सबुठार बेसी दामी जिंस गोटे किनली माने एई जिंसडा जोडा कि मो लाइफ रे मु केबे किन नथिली सेडा होची ए रिसीवर माने माइकटा जहा कि प्राइस पड़ला मते पाखा पाखी 2500 टका एटा ती देकिरी मु डायरेक्ट माइकटा किनथिली जार कि अनबॉक्सिंग करियार मते बेसी इच्छा थिला मैं अनबॉक्सिंग करी आपण मानकु जणाई देली जे बजे किनियार जदी इंटरेस्टेड अछो लिंक रे मोर डिस्क्रिप्शन दे देबी जाई किनियो आ पूरा मजा लागि आपण मानकु जदी पूरा फ्रांक वीडियो करछो नले पब्लिक प्लेस रे जदी वीडियो करिया डरुछो जदी पूरा माइक रे पूरा परफेक्ट वॉइस जदी सुनिया चाहछो तो पूरा बेस्ट मत कहूँ माइक भितर तो मोर ओपिनियन एमती किछि थिला जदी वीडियो रे आपण मानकु टिके भल लागिछि वीडियो लाइक करिए तळे कमेंट बॉक्स रे टी भल कथा लिखिदे चैनल को जाई शीघ्र शीघ्र सब्सक्राइब करी पाखा पाखी 1000 सब्सक्राइबर जदी पहुंचे दियंतु आपण मानकु मु एती कहूचे तो एमती किछि थिला आज वीडियो चलंतु आ गोटे नेक्स्ट वीडियो आपण मानक सहित मिसछि जदी माइकटा भल लागला तो मु आपण मानकु अनबॉक्सिंग करे जणाई देली केमती कोन थिला जदी कोन डाउट थाय टी कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु आर पूरा मु दे देबे आपण मानकु आ जे इंस्टाग्राम रे फॉलो करनो इंस्टाग्राम चैनल दी साइड रे दिडा अछि जल्दी जल्दी जाई फॉलो कर दियो रोहिली नमस्कार जय जगन्नाथ हर हर महादेव।